So this is a Hindi poetry, as Omar said, Urdu Ghazal. There's a sibling to that family called Hindi poetry. So this is how it's going to happen. I'm going to say first two or three lines in Hindi, and I'll look at your face. You have no idea that I'll speak in English. And if you like that, you can feel free to say Baba or, you know, Garaj. Okay? Little bit of background. I wrote this poetry when I turned 35 years old, and I realized that nothing has changed. That was like 5 years ago. So then I realized, what is it? Is it, it's basically this idea of the word in Hindi, they use it, Hiropanti. Like, what is he doing? Ah, he's just doing Hiropanti. So this poetry is all about Hiropanti. The title is Rangde Basanti Hiropanti. धन्यवाद। पैंतीस की हो चुकी तो क्या कभी हीरोपंती जाती है? पैंतीस की हो चुकी तो क्या कभी हीरोपंती जाती है? उम्र ये जिद्दी बच्चे की कभी ऐसे ही मन जाती है? पैंतीस की हो चुकी तो क्या कभी हीरोपंती जाती है? उम्र ये जिद्दी बच्चे की कभी ऐसे ही मन जाती है? And I'm gonna translate this for you now. So what if he is 35? Does anyone grow out of hiropanti? The age is like a stubborn child, not easy to tame. कभी अगर तकरार करे तो सारी रात जगाती है. नींद बेवक्त बारिश जैसी सुबह सवेरे आती है. और जुल्फे जो मक्कार बनी तो सर से उड़ती जाती है. बरस चुकी बदरी सरी की बची श्वेत लहराती है. When an argument arises, no one sleeps through the night. Sleep comes only at the break of dawn, like an untimely rain. Your own name betrays you, fleeing your hairline. And those that remain do so waving a white surrender sign. पैंतीस की हो चुकी तो क्या कभी हीरोपंती जाती है? उम्र ये जिद्दी बच्चे की कभी ऐसे ही मन जाती है? और कभी कभारे सांझ ढले जब कुछ रंगों के चित्र बनाकर, कभी कभारे सांझ ढले जब कुछ रंगों के चित्र बनाकर, श्वेत श्याम सिनेमा जैसी कुछ अरसे याद दिलाती है. कभी किसी से आंख लड़े तो दिल में कुछ अरमान जगे तो, कभी किसी से आंख लड़े तो दिल में कुछ अरमान जगे तो, उम्र कमबख्त चालाकी से शादी की याद दिलाती है. Sometimes at dusk, a few colors paint a memory, like black and white movie, reminding you of your past loves. If ever your eyes catch another's, your heart swells with desire. This sly moment reminds you that your wedding age has long expired. Umr hai kaam ke vastu jaisi. Umr hai kaam ke vastu jaisi, jab dhundo chip jati hai. कोई न जाने किस राह पर फिर से कहीं मिल जाती है. उम्र है काम की वस्तु जैसी, जब ढूंढो छिप जाती है. कोई न जाने किस राह पर फिर से यह मिल जाती है. अरे उम्र तो केवल पगडंडी सी पथिकों से भर जाती है. जब चलने वाला बढ़ता है तब पगडंडी रुक जाती है. दिस इज सपोज टू बी नॉट फनी बट फाइन. उम्र है काम की वस्तु जैसी, सब जब ढूंढो छिप जाती है. कोई न जाने किस राह पर फिर से यह मिल जाती है. उम्र तो केवल पगडंडी सी पथिकों से भर जाती है. जब चलने वाला बढ़ता है तब पगडंडी रुक जाती है. यह कैसा विस्मय है कि चलने वाला बढ़ता है, पगडंडी तो साधन साधक किसके पीछे पड़ता है. बस ऐसे ही फालतू की बात याद दिला दिला के रातें बिताती है. पैंतीस की हो चुकी तो क्या कभी हीरो बन भी जाती है? Age is what you can't find when you need it the most, yet finds you when you need it the least. Age is that train, immovable, yet full of wandering pedestrians. Oh, I wonder, is it only by exploring the path that people mature? If the quest is not the goal, what drives them to endure? Gar umr na sach hoti to buddhi kyun badhti jati? अगर उम्र सच न होती तो क्यों बुद्धि बढ़ती जाती? हर मथनी के चक्र पे छछिया मक्खन क्यों है बनाती?
अगर उम्र न सच होती तो बुद्धि क्यों बढ़ती जाती, हर मतनी के चक्र पे छछिया मक्खन क्यों है बनाती। अरे सच तो यह कि उम्र से बुद्धि बल दोनों बढ़ता है, सच तो यह कि उम्र से बुद्धि बल दोनों बढ़ता है, कभी ज्यादा तो थोड़ा सा और कहीं कम पड़ता है। इफ एज इज नॉट ट्रू देन व्हाई डस विजडम इंक्रीज, जस्ट लाइक विद एवरी चर्न ऑफ वी व्हाई इज बटर प्रोड्यूस्ड। द ट्रूथ इज विद एज बोथ विजडम एंड स्ट्रेंथ ग्रो, समटाइम्स मोर समटाइम्स स्लो। सो बुद्धि से तुम काम करो और दिल को सदा जवान रखो, बुद्धि से तुम काम रखो और दिल को सदा जवान रखो। दुनिया उन्हें ही जिताती है जिन्हें हीरो बनती आती है। सो यूज योर माइंड नाउ, यूज योर विजडम एंड कीप योर हार्ट यंग, बिकॉज द वर्ल्ड मेक्स विनर्स दोज हु नो हीरो बनते। यू डोंट बिलीव मी, लुक एट नरेंद्र मोदी। सो व्हाट इफ इट इज, व्हाट इफ ही इज 35, डज एनीवन ग्रो आउट ऑफ हीरो बनते? Thank you very much.